अच्छा, कुछ लोग जो खांसी का सिरप होता है ना, उसको भी नींद के लिए इस्तेमाल करते हैं, आपको पता है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट रेज किया है। खांसी का सिरप, एलर्जी की दवाई, ये नींद के लिए यूज़ की जाती है। हाँ, और बिल्कुल करते हैं, बहुत से लोग करते हैं। बिल्कुल करते हैं। देखें, ये इसके ऊपर फिर एडिक्शन शुरू हो जाती है। हाँ। जब आप नींद की दवाई एक दफ़ा लेते हैं, बेसिकली ये एडिक्ट करता है आपको आहिस्ता ये तो नशा हुआ ना। बिल्कुल बिल्कुल। आप शराब पी लें, ये खंगने का सिरप पी लें, एक ही बात होती है जी। बड़े लोग पीते हैं इस तरह से। बहुत सारी इसमें जो आपके कफ सिरप हैं उसमें अल्कोहल इंट्री होती है। बिल्कुल, इसी वजह से नींद का भी झोंका रहता है, झटका रहता है। बिल्कुल रहता है, बिल्कुल रहता है। हाँ।